मोबाइल फ़ोन्स स्पीकर साउंड सीलो प्रॉब्लम्स। क्या आपके मोबाइल फ़ोन में भी आवाज़ है वो कम आ रहा है? आप लोग कोई म्यूजिक सुनते हो या फिर आप लोग किसी से बात करते हो कॉल पे, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, आपको बहुत ही धीरे धीरे सुनाई देता है और आपको सही से अच्छे से आवाज़ भी नहीं आता है। और आप लोग कोई भी सॉन्ग प्ले करते हो, गाना कोई भी सुनते हो, तो आपको आवाज़ है बहुत धीमे आता है। तो ऐसी स्थिति में करना क्या है, आज की इस वीडियो को फ्रेंड कंप्लीट फुल वॉच करना है, जिसके बाद में मैं आपको बता रहा हूँ कि फ़ोन में साउंड है बहुत ही तेज़ी से आना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब नया जैसा बिल्कुल हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले ऐसी स्थिति में अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करना है। इस प्रकार से फ्रेंड आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, ध्यान से आपको ट्रिक को फॉलो करना है। यहाँ पे आपको नीचे की साइड में आना है स्क्रॉल डाउन करते हुए। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक ऑप्शंस मिल जाएगा, साउंड एंड ब्राइटनेस का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, ठीक है। अब फ्रेंड इधर आने के बाद में आप सभी दोस्तों को जो एक आपको वॉल्यूम का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, जिसमें आपको फर्स्ट में मीडियम वॉल्यूम होगी, इसको आपको फुल सिलेक्ट करना है। देन आपको रिंगटोन को फुल करना है, उसके बाद में नोटिफिकेशंस को फुल करना है। सिर्फ आपको यहाँ पे इतना काम करना है। उसके बाद में यहाँ पे वॉल्यूम बटन फैक्शंस का एक ऑप्शंस मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। रिंगटोन वॉल्यूम मीडिया वॉल्यूम, तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शंस मिलेंगे, बट आपको मीडिया वॉल्यूम ही सिलेक्ट करने देना है। उसके बाद में आपको यहाँ से नीचे की साइड में आना है। अब आपको कई सारे मोरो साउंड का एक ऑप्शंस मिलेगा, बट आपको इस सारे ऑप्शंस को अनेबल करना है। अब दोस्तों यहाँ पे ये ऑप्शंस जैसे अनेबल करते हो, थोड़ा बैक आना है, यहाँ से आपका काम है कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ से थोड़ा बैक लेना है। अब फ्रेंड सबसे पहले आपको यहाँ से इधर की साइड में चले आना है। आने के बाद में आपको जो ये हो गया वाइब्रेशन साइलेंट रिंग्स, तो ये दोस्तों आपको रिंग्स पे सिलेक्ट रहने देना। उसके बाद में आपको एक डू नॉट डिस्टर्ब मोड, आपको एक ऑप्शंस मिलेगा, आपके हर एक फ़ोन की सेटिंग्स में होता है, तो इस ऑप्शंस को बंद करना है। इससे क्या होगा, ये अगर आपका अनेबल रहेगा तो किसी का भी कॉल आएगा और आप लोग कुछ भी गाइस यहाँ पे आई थिंक सुनोगे नोटिफिकेशंस वगैरह, तो आपको कुछ भी नहीं सुनाई देगा। मतलब ये डिस्टर्ब बोलते हैं इसे, डू नॉट डिस्टर्ब, आप डिस्टर्ब नहीं होगे, तो ये चीज़ अनेबल करना है, ठीक है। यहाँ पे आपका काम है कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद में फ्रेंड आपको एक्चुअली में क्या करना है, इधर की साइड में चले आना है। आपको यहाँ पे गूगल ओपन करना है। अब काफ़ी बार क्या होता है, आपके फ़ोन में लिक्विड वगैरह चला जाता है, जिसके चलते आपको वाटर है जो आपके स्पीकर्स में चला जाता है, उसे साफ़ करने की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे अभी हम लोग सर्च करते हैं, गूगल पे सर्च करना है फिक्स माई स्पीकर्स या फिर वाटर रिमूव। आपको ये साउंड सुनाई देगा, जो कि इस प्रकार से आपको इस साउंड को ऐसे चालू करना है। ये साउंड जैसे फ्रेंड आप लोग चालू करोगे, आवाज़ फुल करना है। उसके बाद में जो भी आपका लिक्विड वगैरह मतलब वाटर वगैरह आपका यहाँ पे स्पीकर्स में होगा, तो वो क्लीन हो जाएगा, मतलब साफ़ हो जाएगा। कम से कम आपको गाइस यहाँ से 2-3 मिनट तक ये काम ज़रूर कर लेना है, ठीक है। आपका यहाँ पे काम है वो कंप्लीट हो चुका है। आपको वाटर वहाँ से रिमूव करना है, स्पीकर से काफ़ी बार चला जाता है। और आपको यहाँ पे देख लेना है, मिट्टी वगैरह होगी तो वो चीज़ आपको यहाँ पे साफ़ करना है। जो सुई होती है उसके द्वारा मतलब आपको साफ़ कर लेना है, या फिर आपके फ़ोन का जो पिन वगैरह होगा ना, तो इससे आपको स्पीकर्स को अच्छे से साफ़ करना है, ठीक है। जो मिट्टी वगैरह होगी ना, उस चीज़ को यहाँ से निकाल लेना है, ठीक है। यहाँ से आपका काम है सारा कंप्लीट हो चुका है। लास्ट में आपको क्या करना है, वॉल्यूम मतलब पावर बटन पे प्रेस करना है, आपको अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करना है, बस सिर्फ आपको इतना काम करना है। आपके फ़ोन में आवाज़ से काफ़ी पहले जैसा हो जाएगा, मतलब काफ़ी अच्छा हो जाएगा और बहुत ही तेज़ी से हो जाएगा। आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेगा। ओके, सो दैट मिलेंगे न्यू वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।